हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल स्मार्ट कार रिव्यू। मेरा नाम है सौरभ। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं महिंद्रा बोलेरो की, जो आने वाले ईयर यानी कि 2020 में महिंद्रा अपनी बोलेरो को इंडिया में लॉन्च करने वाला है। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे न्यू बोलेरो की लॉन्च के बारे में, स्टैंडर्ड प्राइस के बारे में और उसमें आपको जो नए फीचर मिलते हैं। फिर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको महिंद्रा की बोलेरो कार कैसी लगी और आप इसे खरीदना पसंद करेंगे या नहीं जब ये इंडिया में लॉन्च होगी। तो इस वीडियो को पूरा देखते रहें और आपको कोई भी स्मार्ट कार की जानकारी या रिव्यू चाहिए तो सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल स्मार्ट कार रिव्यू को। तो फ्रेंड्स, हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम नए बोलेरो की इंजन की बात करें तो 2020 में आने वाली नए बोलेरो BS6 नाम की इंजन में आएगी। पहले इंजन की ऑप्शन में आपको 1.5 लीटर 3 सिलेंडर डीजल इंजन मिलेगा। ये डीजल इंजन 71 bhp की पावर देगी और 195 न्यूटन मीटर की टॉप बनाएगी। ये डीजल इंजन BS6 नाम में ऑफर किए जाएंगे। दूसरे इंजन की ऑप्शन में आपको 2.5 लीटर का 4 सिलेंडर डीजल इंजन मिलेगा। ये डीजल इंजन 63 bhp की पावर देगा और 195 न्यूटन मीटर का टॉप बनाएगा। ये इंजन भी आपको BS6 नाम के ऑफर में किए जाएंगे। और 2020 की महिंद्रा बोलेरो में आपको पेट्रोल इंजन में भी आपको देखने को मिल सकती है और ये इंजन सभी आपको पूरी तरह से BS6 नाम में आएगी। BS6 नाम के वजह से इसकी माइलेज और परफॉर्मेंस आपको काफ़ी ज़्यादा पहले से देखने को मिलेगी। वहीं बात करें नए बोलेरो के स्टीयर की, तो आपको नए बोलेरो की फ्रंट ग्रिल बिल्कुल नए डिजाइन की मिलती है, पर यह ग्रिल महिंद्रा की स्कॉर्पियो से थोड़ी मिलती जुलती हो सकती है। इसी के साथ आपको LED प्रोजेक्टर हेडलैम्प, LED डे टाइमिंग लाइट, LED टेल लाइट, रूम फ्लेयर देखने को मिल सकती है। टायर की बात करें तो टायर के साथ आपको 16 इंच की अलॉय व्हील दी जाती है, पर आपको ये अलॉय व्हील टॉप वेरिएंट में ही देखने को मिलेगी और बेस वेरिएंट में आपको R16 R17 तक की व्हील कवर दी जाती है। तो आपको नए बोलेरो की एक्सटीरियर में आपको ये सारी चेंजेस देखने को मिल सकती है। अब बात करें नए बोलेरो की इंटीरियर की, तो आपको बिल्कुल नए डिजाइन के डैशबोर्ड, एडजस्टेबल स्टीयरिंग, ऑल पावर विंडो, ऑल सीट विथ हेडरेस्ट, मैनुअल एयर कंडीशनर, कीलेस एंट्री जैसे शानदार फीचर इंटीरियर में आपको देखने को मिल सकती है। और आपको म्यूजिक में 8 इंच तक का टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम दिया जाता है जो एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कार को सपोर्ट करेगा। वहीं सेफ्टी की बात करें तो डुअल एयर बैग, रियर पार्किंग कैमरा, ऑटो डोर लॉक जैसे शानदार फीचर आपको सेफ्टी में देखने को मिल सकती है। फ्रेंड, 2020 की महिंद्रा बोलेरो एक्सपेंडर प्राइस 7 लाख से शुरू होकर 9 लाख तक आपको एक शोरूम पड़ सकती है और ये इंडिया में महिंद्रा की बोलेरो 2020 की सेकेंड क्वार्टर तक लॉन्च कर दी जाएगी। तो आपको 2020 की महिंद्रा बोलेरो कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसी के साथ आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि हमारी नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी कर ले।